स्नो स्टॉर्म चालू हो गया है। बहुत ठंडी है, बाप रे। मैं सो रहा था, मैं एक्चुअली थोड़ा पहले उठने वाला था लेकिन लेट उठा मैं। तो मैं आपको लोगों को थोड़ा सा दिखा देता हूँ बाहर। आज के दिन में हॉलीडे है, ये है अभी 3-4 घंटे में ऐसा हालत है। और देखो स्पीड, ओह माय गॉड। ठंडी भी है बहुत ज़्यादा। और आज एक्चुअल में अलर्ट है, बाहर नहीं जाना है। कुछ कुछ स्मॉल स्टोर शायद से क्लोज है और बड़े बड़े स्टोर शायद से कुछ कुछ ओपन है। बहुत भयंकर है ये। प्लीज़ अपने घर पे रहो, अगर आप यहाँ पे हो बाहर मत जाना। टेक केयर।